लेफ्ट साइड में पिन टाइप का पेन था, वो काफी रिलैक्स हुआ है। काफी रिलैक्स हुआ है। हाँ, वो कमर पूरी जकड़ी हुई थी, वो सही हुआ है। नेक में थोड़ा राइट साइड में आपको टेंडरनेस है, और जो ये C2 है ये थोड़ा सा बाहर की तरफ है। आपका ये हाइपर एक्सटेंशन में रहता है एल्बो, देखिए बचपन से है। सांस लंबी लीजिए, छोड़िए, सांस लंबी लेंगे, छोड़ देंगे, मुंह खोल के रखेंगे, बस उधर की तरफ। सांस लंबी लीजिए, छोड़िए, फिर से लीजिए, छोड़िए, एक बार और, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए। थेरेपी मार्क्स है ना, जो कप लगाने के बाद ये निशान बनता है। ठीक है, सर उतर करके लेटिए। हम लोग इनका लेग लेंथ चेक करते हैं। लेग लेंथ में पूरा इनका देखेंगे तो ये पैर छोटा बड़ा आ रहा है। इनका पैर का जो अंगूठा है ये लगभग 1 इंच का डिफरेंस है, ये तो 1 इंच का डिफरेंस है। ठीक है, हम कभी कभी एंकल डिस्फंक्शन की वजह से ये पैर में पैर छोटा बड़ा हो जाता है, कभी कभी हिप डिस्फंक्शन की वजह से होता है, तो हम लोग उसको करेक्ट करने के बाद फिर हम लोग दिखाते हैं कि छोटा बड़ा है या नहीं। थोड़ा वैसे सांस ले लीजिए, हाँ, फिर छोड़िए, हाँ बस, हाँ, थोड़ा ऊपर होइए। अब हम लोग देखते हैं इनका पैर पूरी तरह से एंकल डिस्फंक्शन था, इसकी वजह से पैर छोटा बड़ा अंगूठा, पैर का अंगूठा छोटा बड़ा नजर आ रहा था। अभी देखेंगे हम लोग एंकल का डिस्फंक्शन ठीक किए हैं, तो देखिए दोनों अंगूठे एकदम बिल्कुल बराबर आ रहा है। ठीक है, इधर हाँ वही रखिए, एक मिनट, थोड़ा हिप का भी मैं कर दे रहा हूँ, सर रखिए, सर ढीला, एक बार और देख लो, बिल्कुल बराबर है। ठीक है, नीचे आइए, इधर आ जाओ, आप इधर आ जाओ, कान में कोई दिक्कत तो नहीं है? सांस लेंगे लंबी, आपका शरीर मेरे ऊपर आएगा, आपका दोनों पैर वहीं रहेगा, बस। ठीक है, जो झुकने में दर्द हो रहा था काफी हल्का हो गया। और आज मेरे पास दूसरी बार आए हैं सर, कैसा एक्सपीरियंस है अभी ये कायरोप्रैक्टिक सेशन का? काफी अच्छा है। आपको आवाज नहीं आ रही होगी। हाँ, बॉडी में जो भी जकड़न थी वो सही हो गई है। मेरा लोअर बैक में उठने में, जब मैं बैठ के उठ रहा था तो उठने में ऐसे सीधा शरीर करने में दिक्कत हो रहा था। अभी सही हो रहा है। अभी सही हो रहा है, काफी पहले से कम है। हाँ। पहले से काफी कम है। और कब से रहता था दर्द आपको सर? 3-4 महीने से। 3-4 महीने से रह रहा था। काफी मेडिसिन वगैरह भी आपने लिया था पहले? हाँ, लिया था। अभी तो कोई मेडिसिन वगैरह नहीं चल रही है? अभी कोई नहीं है ना। ठीक है, ये 2-4 सेशन और हो जाएगा, काफी हद तक रिलैक्स हो जाएगा। ठीक है।